तो अभी हम इसमें डालेंगे, आप देखिए यहाँ पर हम, और इसमें सारे मसाले होंगे। सारे मसाले भी ख़त्म, यहाँ डब्बा हैं इनमें से निकालेंगे। तो अभी कढ़ाई गर्म हो जाएगी, इसके बाद फिर काम चालू होगा। इधर चावल पक रहा है। यहाँ पर हमने जीरा डाला, उसके बाद कटे साबुत प्याज लंबे लंबे काट रखा था हमने वो डाला। उसके बाद हमने जो ग्रेवी बना रखा था मिक्सी में वो डाला। अब इसको हम पकाएंगे और ये पक जाएगा पूरी तरह से, मतलब पानी छोड़ देगा, वाइल दिखेगा। उसके बाद मैं चिकन डालूँगा, मसाले डालूँगा, फिर चिकन डालूँगा।